हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज था बुधवार एंड हिनू की छुट्टी। शाम का हमारा प्लान ऑलरेडी फिक्स्ड था, बट सुबह सुबह 17 जाने का प्लान बन गया। तो पहले तो हम वहाँ एनी टाइम फिटनेस में गए एक फ्रेंड से मिलने। बाहर हो रही थी बारिश हल्की हल्की, पर हमें और भी काम थे तो हम निकल गए। चलते चलते हमें नेशनल गैलरी ऑफ पोर्ट्रेट्स दिखी तो वहाँ चले गए। फिर हेनू को लेनी थी वॉच, तो थोड़ा और चलने के बाद स्टोर दिखा तो वो काम भी हो गया। हम चलते जा रहे थे और चलते चलते काफ़ी थक गए थे, तो अब तक भूख भी लग चुकी थी। तो डिसाइड हुआ कि पीओ में जाके खाते हैं। वहाँ खाना ऑलमोस्ट ख़त्म ही करने वाले थे कि बंदर की एंट्री हो गई और उन लोगों ने तो सब वहीं छोड़ दिया, पर मैंने अपना चॉकलेट शेक बिल्कुल नहीं छोड़ा। देन अगेन पीओ में गेड़ियाँ मारी, पर वापस आते आते मेरी हो गई भाई तबीयत ख़राब। गंदा वाला हेडेक एंड उल्टी आने लगी। शाम को एक और प्लान था तो किसी तरह खुद को ठीक किया थोड़ा, तब तक हीनू की तबीयत ख़राब हो गई। फिर ना चाहते हुए भी हमें प्लान कैंसिल करना पड़ा और थोड़ा खा के बस सो गए। दिन तो अच्छा गया, पर पता नहीं कैसे शाम सारी ख़राब हो गई। Now we'll see you in the next vlog. Till then, don't forget to like, share and subscribe. Thanks for watching.